सुजुकी BS6 150cc आप देख रहे, ये है मोटो GP ब्लू कलर सिंगल चैनल आपको मिलता है ABS। और कुछ इस तरह सा लुक देख रहे आप। इसका एक बार लुक देख लीजिए। आपको पीछे का टायर मिलता 140 का और आपको आगे का मिलता, तो ये साइज आपको मिलता आगे का टायर 100 का टायर मिलता है, 80 का 180 का टायर मिलता है। और ये है सुजुकी का कुछ आप देख रहे इसका लुक। और यहाँ आपको बड़े बड़े साइज में आपको लिखा हुआ दिख रहा है सुजुकी। और यहाँ कुछ लोग आप देख रहे और यहाँ लिखा हुआ BS6 मॉडल आप देख रहे हैं। तो दोस्तों ये है सुजुकी का BS6 मॉडल। हाँ, तो ये देख रहे हैं BS6 मॉडल यहाँ लिखा हुआ है। तो दोस्तों आ गया है ब्लू कलर में मोटो GP BS6 मॉडल आप देख रहे हैं। तो यहाँ कुछ लिखा हुआ देखिए SEP सुजुकी। और ये आपको मिलता है 185cc का इंजन, यहाँ लिखा हुआ सुजुकी आप देख रहे ब्लैक कलर में। और ये आपको मिलता है डुअल मिलता है एग्जॉस्ट और उसमें सिंगल चैनल ABS। और आगे से कुछ इस तरह सा लुक निकला यार, जैसे एकदम मतलब देखने में बहुत खूबसूरत है। और ये ब्लू कलर का जो सुजुकी का जो ब्रांड जो आता है ब्लू कलर में, इसका ये तो नाइस लग रही है। और यहाँ लिखा हुआ देखिए ABS। और यहाँ आपको मिलता है ब्लैंकर जो आपको बल्ब मिलता है। और ये आपको मिलता है LED लाइट आप देख रहे इसका जो LED लाइट आपको मैं आपको जला कर दिखा देता हूँ। तो ये रहा कुछ इस तरह से लग रहा है दोस्तों, आप देख रहे LED लाइट। और फ्रंट से कुछ इस तरह से लग रहा है दोस्तों, आप देख लीजिए एक बार। और यहाँ लिखा हुआ देखिए FI फ्यूल इंजेक्शन। और मतलब ये BS6 मॉडल है। और ये तो देख रहे इसका जो मिरर आप देख रहे हैं, मिरर भी आपको कुछ इस तरह से लग रहा है। और दोस्तों कमेंट करके बताइए आपको ब्लू कलर का कैसा लग रहा है। और हम लोग बात करके इसका साइड से वो आपको दिखाते हैं। तो ये कुछ इस तरह से लग रहा है दोस्तों, तो नाइस लग रहा है यार ब्लू कलर में आप देख रहे हैं BS6 मॉडल 2020। मुझे तो इसका कलर बहुत अच्छा लग रहा है। पीछे आपको मिलता है LED लाइट, पीछे आपको मिलता है ब्लैंकर में आपको बल्ब मिल जाता है। और ये 150cc का इंजन है। तो आप कैसे लग रहा है दोस्तों कमेंट करके बताइए ये कलर। और कुछ आप देख रहे इसका आगे से फ्रंट का लुक जो सस्पेंशन आप देख रहे इसका। और ये है 2020 BS6 मॉडल आप देख रहे हैं, कुछ इस तरह से लग रहा है दोस्तों। और इसमें आपको मिलता 5 गियर मिल जाता। और ये कुछ आप देख रहे हैं इसमें आपको मिल जाता है एक ऑरेंज कलर का, ये आप देख रहे टायर में जो रिंग आपको मिलता स्टिकर मिल जाता है। और पीछे में भी आपको मिल जाता है, ये देखिए ये है आप देख रहे स्टिकर जो टायर के रिंग में। वो यहाँ कुछ और यहाँ आपको मिलता वाइट ब्लू और ये हो गया ग्रीन कलर। और ये देखिए स्टिकर कुछ इस तरह से लग रहा है। और यहाँ लिखा हुआ सुजुकी। और इसका मोनोशॉक सस्पेंशन आप देख रहे हैं, ये है रेड कलर का, मतलब बहुत ही कंफर्टेबल है। मतलब आपको गड्ढा में कुछ दिक्कत नहीं होगा, मतलब कंफर्टेबल है और बैठने में। और ये जो पीछे का गार्ड आप देख रहे हैं ये टायर का गार्ड है। तो दोस्तों इसका एक बार देख लीजिए साइड से। और इसका जो स्लीपर हैंडल आप देख रहे हैं, यहाँ मिलता है आपको इंजन का स्विच और यहाँ सेल्फ। और कुछ इस तरह से लग रहा है दोस्तों। और इसका जो आगे वो देख लीजिए इसका मीटर। तो दोस्तों कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। ये बाइक एक बार साइड से देख लीजिए लुक। अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन को प्रेस करना, मेरा वीडियो आप तक पहुंच जाएगा। ये है 2020 BS6 मॉडल आ गया है सुजुकी शोरूम में जमशेदपुर में। ये नया खुला शोरूम ये है। कुछ आगे से लुक एक बार देख लीजिए दोस्तों।